देखो बच्चों, आज होगा टॉय का रेस। कितने सारे टॉय हैं, सभी लाइनों में खड़े हुए हैं। चलो आज रेस करते हैं। देख लिया तुम बच्चों, कितने सारा है। यहाँ बाइक है, बाइक रेस में खड़ा है एक लड़का। और ये है पुलिस कार, जीप है, कमांडो वाली जीप है, बस है, ट्रेलर है, और ये ट्रैंकर है, और ये क्या है, डंपर, और ये जेसीबी। चलो बच्चों, इन सभी का रेस करते हैं, देखते हैं कौन जीतता है। ये आ गया, ये इधर चला गया, जा बाइक तो उधर चला गया। फिर देखते हैं कौन सा आता है। ये पुलिस कार आ गया, किसको पकड़ने में। वो हो, नो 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 नो, ये जीप आ रहा है यार, जीप आ गया। वाह, वो ठोक दिया, छोटा वाला जीप, कमांडो वाला जीप बड़े जीप को ठोक दिया। देखो क्या हो गया। ओहो, अब आएगा बस। यहाँ ब्लू कलर का बस आ गया यहाँ। और एक ट्रेलर चलाया, लेके स्लाइस का बोतल लेके चलाया। वाह, वाह देखो, नो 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 नो, ये क्या हो गया। एक टेलर और एक टेलर को ठोक दिया, जो एक्सीडेंट हो गया, पीछे से ठोक दिया। देखो क्या हो गया बच्चों। फिर और एक टैंकर आ रहा है, ऑयल टैंकर उधर चला गया। अब आता है डंपर। डंपर देखते हैं किस पूरे, कितना जोर से डंपर आ गया। डंपर भी टैंकर को ठोक दिया। क्या हो गया। ओहो, नो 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 नो, अब जेसीपी आएगा। जेसीपी देखते हैं जेसीपी कैसे आता है। जेसीपी आ जाओ। वाह, जेसीबी तो सबको ठोक दिया बच्चों, जेसीबी तो सबको ठोक दिया। अब क्या होगा, देखते हैं देखते हैं देखते हैं देखते हैं किधर कितना सारा गाड़ी है। चलो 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 देखते हैं। और जेसीबी चला गया, जेसीबी चला गया। ओहो, देखते हैं वो जेसीबी छोटा वाला जीप को टांग कर लेके जा रहा है। बाप रे, छोटा वाला गाड़ी खराब हो गया। अब जेसीबी इसको लेके जा रहा है। देखते हैं वो जेसीबी डंपर को लेके जा रहा है। देखते हैं किसको लेके आएगा। जैसे देखते हैं, ओहो पुलिस कार उलट गया। ओहो, पुलिस कार को डंपर में उठा लिया है। अब डंपर चला जा रहा है पुलिस कार को लेकर। आ गया डंपर, पुलिस कार को रख के चलाया। ओहो, अब क्या होगा, देखते हैं किसको लेके जाता है जेसीपी। और ट्रेलर को लेके जा रहा है। देखो देखो देखो, ट्रेलर को लेके जा रहा है जेसीपी। बाप रे, कितना बड़ा ट्रेलर को लेके जा रहा है। नो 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 नो, ऐसे नहीं होगा। आहा, ट्रेलर गिर गया। टेलर तो गिर गया। अब डंपर के ऊपर से जा रहा है। नो नो नो, वाह देखो, टेलर चला गया। और एक टेलर आ गया, और एक टेलर के ऊपर टेलर चढ़ गया। देखो, वाह, जेसीबी फिर घूम गया, फिर टेलर को लेके जा रहा है, टेलर को जेसीबी। और देखते हैं क्या होता है। ओहो, वाह, छोटा वाला जीप, कमांडर वाला जीप चलाया। देखते हैं। तो अब बच्चों, सब ट्रॉय, सब गाड़ियों को अब गैरेज कर देंगे। चलो आज जेसीबी लेके गैरेज करते हैं। देखो, जेसीबी छोटा वाला जीप, कमांडो वाला जीप लेके चला गया। अब बस भी जाएगा, उठा लिया। अब जेसीबी बस को लेके जा रहा है। देखो देखो देखो, नो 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 नो, उधर नहीं, इधर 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 इधर। ओहो, वाओ, अब बस को अब ठीक तरह से रख देते हैं। ओहो, जंपर एक बाइकर को लेके साथ लेके चलाया। देखो बच्चों, ब्लू कलर का डंपर और बाइक को लेके आया। और बाइक को यहाँ रख देते हैं। और जेसीबी को लेके आते हैं।
जेसीबी को। चलो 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 जल्दी चलो। नो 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 नो, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं। वाओ, बाइक तो उतर गया, बाइक भी गैरेज हो गया, डंपर भी फिर चला गया डंपर, और डंपर भी गैरेज हो गया। और कौन सा है देखते हैं, टेलर भी गैरेज हो गया। वाओ, टेलर भी गैरेज हो गया। जीप भी चलाया, बड़ा सा जीप चलाया, पुलिस कार भी चलाया, सब गैरेज हो गया। अब कौन आएगा कौन आएगा कौन आएगा? वाओ, इंजन, टॉमटॉम इंजन आ गया। तो बच्चों, आज का ये टॉय आप लोगों को कैसा लगा? अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। टाटा, बाय बाय बाय।